तो आपने पिछले वीडियो में देखा होगा कि ये गाड़ी का जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा था, काफ़ी शेक हो रहा था। तो इसके कई सारे रीज़न्स हो सकते हैं, या तो गाड़ी का इंजन जो है वो मिसफायर कर रहा हो, या तो उसका इंजन माउंटिंग जो है वो ब्रोकन हुआ हो। तो ये गाड़ी में दोनों भी रीज़न थे। तो इसका ये गाड़ी जो पेट्रोल वेरिएंट है एंड इसका इंजन मिसफायरिंग हो रहा था ये स्पार्क प्लग की वजह से। इसके स्पार्क प्लग्स कम्प्लीटली ख़राब हो चुके हैं, इसे अभी हमें रिप्लेस ही करना पड़ रहा था, तो वो हमने रिप्लेस कर लिए। एंड साथ साथ में मैं अभी आपको इस कार के पुरानी इंजन माउंटिंग दिखाता हूँ कि उसमें कितना ज़्यादा डैमेज है। तो ये इंजन माउंटिंग के सपोर्ट से हमारा जो इंजन है वो पूरा बराबर गाड़ी में फिट होता है, ये इसे हम फाउंडेशन बोल सकते हैं। तो ये आप देख सकते हो कितना हिल रहा है, पूरा ब्रोकन हो चुका है। रबर के बुशेस होते हैं, रबर का ये माउंट होता है, ये ना ओवर द पीरियड ऑफ टाइम ये टूट जाते हैं, तो इसे भी हमें रिप्लेस करना है। तो अभी मैं आपको फ़र्क दिखाता हूँ दोनों माउंटिंग का। तो ये जैसे हिल रहा है ये, तो अभी ये न्यू वन ऐसे हिलेगा नहीं, आप देखोगे। छोटी सी वीडियो थी, आई होप आपको इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। एंड अगर आप चैनल में पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम ऐसे ही ऑटोमोबाइल रिलेटेड कंटेंट लाते रहेंगे।